Hello friends, welcome back to the series of lecture. I am Advocate Gaurav Singhalana. This is the 37th lecture of the CRPC. In this series, we are continuing with the topic bail, and we are today going to study the anticipatory bail under section 438. So what is the meaning of anticipatory bail? Means bail in anticipation. Purvanuman. Kisi ko agar purvanuman hai that I would be arrested and sent to in custody. Okay. So a person is having anticipation that I would be arrested and kept in custody. So before that, I put an application before the court of session or high court for the anticipatory bail. So the person is anticipating there may be arrest and custody against him. So therefore, that person in the anticipation move and bail application, and that person would get the bail from the high court or court of session. In that, but agar accused arrest ho gaya hai, that person is arrested and sent to the custody, then what? Then he has to move for the regular bail, not for the anticipatory bail. But if the person is not yet arrested, not in custody, then he has to move, he could move for anticipatory bail. So the first criteria for the anticipatory bail is that the person moving the anticipatory bail is not in custody, not been arrested in that particular case in which the anticipatory bail is moving, but that person is anticipating that he could be arrested in that particular case. So he moved an anticipatory bail application before the court of session or high court. Agar anticipatory bail order pass ho jaye in the favor of that person, then what would be the order? The order would be that the police officer should not arrest. Or does the order say that the police officer arrest must release him on the bail? So, agar order pass hota hai, to kya ye kehta hai ki police officer arrest hi nahi karega us vyakti ko, ya fir ye kehta hai ki arrest karega to usko bail par chhod de? So the answer for that is that anticipatory bail is not an order to stay on arrest. It is the order that when the police officer arrests the person, he would release him on the bail if the person is arrested. Aur jo anticipatory bail hoti hai wo hamesha non bailable offenses mein hoga, kyunki bailable offense mein to waise bhi bail mil jati hai on furnishing the bail bonds. So when the person get the anticipatory bail, it is the direction to the police officer, when the police officer arrests the person, he must release him on the bail, provided that he would furnish the bail bond. And for the magistrate also, if a magistrate is issuing the warrant against the person who is having the anticipatory bail, then he must issue the bailable warrant against that person in that particular case of which he is having the anticipatory bail. So there the police officer would go to arrest him. Police officer arrest him. The person would furnish the bail bond and he would be released there only. So write down, anticipatory bail can be granted only while the accused is not in custody. Only while the accused is not in custody. If he is already in custody, then regular bail can be applied for. Once anticipatory bail is granted, it is not stay upon the power of police officer to arrest the accused. Rather, it is simply a directive to police officer that in case of arrest of the accused, he shall release him on bail, provided if he furnishes the bail bond. Parallelly, it is an order to the judicial magistrate that if he issues an arrest warrant, such warrant shall be bailable one. Thus, whenever an anticipatory bail is granted, comma, practically a non-bailable offense is converted into bailable offense. So, जब भी हम anticipatory bail grant कर देती है court of session या high court, तो practically that non-bailable offense that converted into the bailable offense. So, take out section 438. Direction for grant of bail to person apprehending arrest.
when any person has reason to believe that he may be arrested on an accusation of having committed a non-bailable offense. May be arrested. The words are written, may be arrested on an accusation of having committed a non-bailable offense. The word is written, non-bailable offense. Committed a non-bailable offense, he may apply to High Court or to the Court of Session for a direction under this section, and that court may, if it thinks fit, direct that in the event of such arrest, he shall be released on bail. So it is very clear that arrest pe there is no stay, and it is for the non-bailable offenses. So there is no stay on the arrest. He may arrest, but there is a stay on custody. So when the police officer arrests him, he should release him on the bail. So it is said that practically the non-bailable offense converted into the bailable offense. He shall be released on bail means what? That he has to furnish the bail bond. Bail bond furnish karega tabhi to bail par chutega. So read again. When any person has reason to believe. Reason to believe means apprehension. So jo word hai reason to believe, iska interpretation is tarike se kara jayega. Jaise kisi vyakti ko koi sapna aata ki usko arrest ho, wo arrest ho raha hai. To kya usko is cheez par, is baat par wo anticipatory bail mil jayegi? Nahi milegi. अगर कोई कहे कि भाई FIR होना जरूरी है, that is not necessary. FIR होना is not necessary in that for the anticipatory bail. But there should be tangible apprehension of arrest. So the person is having the tangible reason to believe that he may get arrested. Tangible means शाश्वतता. Okay. कुछ शाश्वत होना चाहिए that particular case. Related to that particular case, he may get arrested. So there must be some tangible substances on which the person may get arrested in future. So write down, there shall be prima facie case of an impending. Impending means what? Jo hone wala hai. Prima facie case of an impending arrest of the accused. The grounds of apprehension. The grounds of apprehension should be tangible. That is, there should be some substance in apprehension. So, there should be some substance in the apprehension. Kuch tathya hona chahiye usme. There should be some substance in the apprehension. Uske jo dar hai usme kuch tathya hona chahiye. A mere suspicion will not be sufficient. Moreover, the anticipatory bail application should be related to a particular case. A particular case se related honi chahiye anticipatory bail. The accused cannot in general claim an anticipatory bail. Generally, वैसे ही जाकर claim नहीं कर सकता anticipatory bail कि रात को मेरे को सपना आया मुझको arrest कर लेगा कोई. Rather, he has to specify the case. अब case का मतलब ये नहीं है कि FIR number हो, FIR लॉज हुई हो, वो सारी चीज होनी जरूरी है. इसका मतलब ये नहीं है. That has not to specify anticipatory bail. Rather, he has to specify the case. So, generally claim नहीं करेगा anticipatory bail को और उसको specify करना पड़ेगा particular case. अब case का मतलब ये नहीं है कि उसका FIR number की भाई मेरे खिलाफ FIR हो गई है तभी anticipatory bail मिलेगी. Even if the FIR is not lodged, then also he would get the anticipatory bail. But usko particular case kis cheez par usko apprehension hai, aisa kya cheez hai jiske upar usko FIR ho sakti hai uske khilaf, ya fir case chal sakta hai jisse andar wo arrest ho sakta hai, wo cheez usko specify karni padegi. To usko agar FIR nahi bhi hai, FIR number nahi bhi hai uske paas, to usko substances batane padenge us case ke, specify the case of the circumstances. So he has to specify the case of the circumstances pertaining to some offense in which he is apprehending an arrest. जिसको उसको डर है, आशंका है, भय है कि इस केस में पर्टिकुलर
केस में ऐसे तथ्य हैं, कुछ उसके खिलाफ ऐसा तथ्य चल रहा है उसके, जिसमें वो अरेस्ट हो सकता है। सो व्हाट इज टेंजिबल एंड व्हाट इज नॉट टेंजिबल इन ए पर्टिकुलर केस, वी वुड सी विद द एग्जांपल। मान लीजिए एक व्यक्ति ए है, वो कंप्लेंट लेके गया पुलिस स्टेशन में, पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट लेके गया अगेंस्ट द बी, बट FIR अभी लॉज नहीं हुई। अगर FIR लॉज हो जाएगी फिर तो उसका राइट हो जाएगा, वो एंटिसिपेटरी बिल ले सकता है, क्योंकि वो तो रीजनेबल एप्रीहेंशन हुई है, फिर तो अरेस्ट हो सकता है इफ दैट इज ए नॉन बेलेबल ऑफेंस। बेलेबल ऑफेंस में तो अदरवाइज भी वो बेल बॉन्ड भर के फर्निश करके छूट जाएगा। तो कंप्लेंट गई, अब उसने कुछ प्रोसीजर, ही केम इनटू प्रोसेस ए अगेंस्ट द बी, पुलिस स्टेशन में गया कंप्लेंट की। अगर मान लीजिए उसने कंप्लेंट नहीं की, सिंपली शाउटेड एट बी दैट ही विल फाइल ए केस अगेंस्ट हिम, फाइल एन FIR अगेंस्ट हिम, रिवेंज, मैं तुमसे बदला लूंगा, तो दैट वुड नॉट बी एन एप्रीहेंशन टू अरेस्ट। तो उस केस में एंटिसिपेटरी मूव नहीं हो सकते, बिकॉज इट इज नॉट एप्रीहेंशन टू अरेस्ट। तो कुछ प्रोसीजर में मूव होना चाहिए। मान लीजिए अब दूसरा एग्जांपल लेते हैं हम, कि एक लड़की है ए, ए माइनर गर्ल, माइनर। अब इसको बी एक बॉय है, इन दोनों के बीच में अफेयर है, ओके। अब ये इसके साथ चली जाती है, बी के साथ ए, तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी है, माइनर है, तो किडनैपिंग का केस लग गया, किडनैपिंग का लग गया, उसके खिलाफ FIR हो गई बी के खिलाफ ऑन सस्पिशन। मान लीजिए बी के खिलाफ हुई कि इस पर शक है, FIR में भी क्लियर नहीं हुआ बी ने किडनैप किया, क्योंकि देयर इज नो क्लियर प्रूफ। अब FIR हुई, मान लीजिए इस पर शक है। अब बी के घर वाले हैं, जो घर में सी डी ई एफ, या फिर मान लीजिए इसमें क्लियर नाम है FIR में। अब इनको डर है कि हमको भी अरेस्ट कर सकती है पुलिस। वाई? बिकॉज देयर इज एन एप्रीहेंशन कि कहीं इन ये मिले हुए तो नहीं है इस केस में, जो किडनैपिंग हुई है इसमें। सो ऑन दैट केस, इवन दो देयर इज नो FIR अगेंस्ट सी डी ई एंड एफ, FIR में खाली बी का नाम है, बट इनको एप्रीहेंशन है कि इवन दे कुड बी अरेस्टेड लेटर ऑन, द नेम ऑफ देम कुड बी रजिस्टर्ड इन द FIR, उनके खिलाफ भी FIR हो सकती है। तो ये एप्रीहेंशन है सी डी ई एफ को, तो इनको एंटिसिपेटरी भी ये मूव कर सकते हैं इन दैट केस। सो व्हेन एनी पर्सन हैज रीजन टू बिलीव दैट ही मे बी अरेस्टेड, रीजन टू बिलीव दैट ही मे बी अरेस्टेड ऑन एन एक्सिस एक्यूजेशन ऑफ हैविंग कमिटेड ए नॉन बेलेबल ऑफेंस। नॉन बेलेबल ऑफेंस में, क्योंकि बेलेबल ऑफेंस में तो अदरवाइज ऑल्सो बेल बॉन्ड फर्निश करके बेल मिल जाएगी। ही मे अप्लाई टू हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन, तो हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन, बिकॉज बोथ ऑफ द कोर्ट्स इज हैविंग द पैरेलल ज्यूरिडिक्शन, तो किसी में भी जा सकता है, हाई कोर्ट में भी जा सकता है या कोर्ट ऑफ सेशन में भी जा सकता है। डायरेक्टली हाई कोर्ट में भी जा सकता है, या पहले कोर्ट ऑफ सेशन में जाए फिर हाई कोर्ट में जा सकता है, बट जो प्रैक्टिकली हम जाते हैं पहले कोर्ट ऑफ सेशन में जाते हैं, अगर उधर से रिजेक्ट हो जाती है एंटीसिपेटरी बेल, देन ही वुड गो टू द हाई कोर्ट। अब उसमें अपील में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वाई? बिकॉज बोथ आर हैविंग द पैरेलल ज्यूरिडिक्शन हियर इन दिस सेक्शन, बोथ कोर्ट्स आर हैविंग द पैरेलल ज्यूरिडिक्शन, सो इट इज, इट डज नॉट मीन दैट आफ्टर द रिजेक्शन ऑफ कोर्ट ऑफ सेशन द पर्सन हैज टू गो हाई कोर्ट, मूव बेल एप्लीकेशन ऑफ एंटीसिपेटरी इन अपील इन टू द हाई कोर्ट। ही मे अप्लाई टू द हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन फॉर ए डायरेक्शन अंडर दिस सेक्शन दैट इन द इवेंट ऑफ सच अरेस्ट ही शैल बी रिलीज ऑन बेल, दैट इन द इवेंट ऑफ सच अरेस्ट ही शैल बी रिलीज ऑन बेल एंड दैट कोर्ट मे आफ्टर टेकिंग इन टू कंसिडरेशन द फॉलोइंग फैक्टर्स। So let's see again, because there is some amendment 2005 that is not given in that. Court of session, High Court or Court of session for a direction under this section that in the event of such arrest he shall be released on bail, and the court may after taking into consideration inter alia the following factors, namely so and so, then see
either reject the application forthwith or issue an interim order for the grant of anticipatory bail. तो या तो कोर्ट आपके मैटर को रिजेक्ट कर देगा, पर से रिजेक्ट कर देगा, और दे वुड ग्रांटिंग इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल. सो एक्चुअल में क्या होगा, इफ द पर्सन टुडे मूव एन बेल एप्लीकेशन इन द कोर्ट, द एक्यूज्ड हिमसेल्फ वुड नेवर अपीयर. क्योंकि उसको डर है अगर पुलिस को पता चल गया तो बाहर कोर्ट से निकलते ही मेरे को अरेस्ट कर लेगी. सो द एक्यूज्ड वुड नॉट गो हिमसेल्फ, ही वुड सेंड हिज लॉयर एंड द लॉयर वुड मूव द बेल एप्लीकेशन, एंटीसिपेटरी बेल एप्लीकेशन. बट ऑन दैट डे द पब्लिक प्रोसिक्यूटर इज नॉट रेडी बिकॉज उसको कुछ पता तो है नहीं बेल एप्लीकेशन पे कोई मूव होने वाली है नहीं होने वाली, तो ही इज नॉट रेडी फॉर द डिफेंस अगेंस्ट द बेल. सो इट इज नेसेसरी टू गिव टाइम टू पब्लिक प्रोसिक्यूटर टू प्रिपेयर फॉर हिज डिफेंस. सो द डे ऑन विच द बेल एप्लीकेशन, एंटीसिपेटरी बेल एप्लीकेशन वॉज मूव, द पब्लिक प्रोसिक्यूटर रेज द ऑब्जेक्शन दैट प्लीज डोंट ग्रांट द बेल टूडे बिकॉज आई एम नॉट रेडी फॉर माई डिफेंस. सो ऑन दैट डे द कोर्ट कैन गो फॉर द मेरिट्स ऑफ दैट एप्लीकेशन एंड इफ कोर्ट फाइंड दैट इट इज गुड मेरिट्स, द एप्लीकेशन इज ऑन गुड मेरिट्स, देन द कोर्ट कैन ग्रांट दैट लॉयर और एक्यूज ग्रांट दैट एक्यूज थ्रू हिज लॉयर इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल. तो कोर्ट उस सिचुएशन में अगर मेरिट सही है उसको सही लगती है तो इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल ग्रांट कर सकती है. एंड इफ द कोर्ट फाइंड्स दैट द एप्लीकेशन इज फ्रिवलेस एंड देयर इज नो एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट एंड सच थिंग एक्सेट्रा, कोर्ट में रिजेक्ट द बेल एप्लीकेशन. अगर कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया तब तो कहानी खत्म है, बट अगर कोर्ट ने इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल दे दिया then interim anticipatory bills mean what? In that case the notice would be served upon the public prosecutor within 7 days notice and case diary of that case would be required by the police officer to be filed by the police officer, that is IO of that case, but that would be in the case where the FIR was lodged. But agar FIR lodged nahi hua then other substance would be examined. So for those things the court will give a date. मान लीजिए डेट लगाई 10 दिन बाद का. सो जो डेट लगा 10 दिन के बाद का उस बीच में तो एक्यूज गिरफ्तार हो सकता है ना. बट इट इन दैट सिचुएशन इफ कोर्ट फाइंड दैट देयर इज प्रिमा फेसी केस एंड द एक्यूज मे बी अरेस्टेड देन कोर्ट मे ग्रांट इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल फॉर दोज 10 डेज. तो इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल का मतलब ये है कि जब तक ये दोनों पार्टी सुन ली ना जाए, हियरिंग ऑफ बोथ द पार्टीज इज नॉट डन, तब तक के लिए एक्यूज इज ऑन इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल. बट इट इज मोर कॉमन दैट द कोर्ट वुड नॉट प्रोवाइड द इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल. ऑन सेवरल टाइम्स द कोर्ट विल नेदर रिजेक्ट द बेल एप्लीकेशन नॉर इट वुड गिव द इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल. रेदर कोर्ट में गिव ए डेट ऑफ हियरिंग, ना तो उधर रिजेक्ट करेगा आपके एंटीसिपेटरी बेल को ना ही इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल देगा, रेदर एक डेट ऑफ हियरिंग लगा देगा कोर्ट. मीन्स इन दैट टाइम पीरियड अगर पुलिस चाहे तो आपको उस बीच में गिरफ्तार कर सकती है. बट नॉर्मली इन प्रैक्टिकल लाइफ द कोर्ट पुलिस ऑफिसर आपको गिरफ्तार नहीं करती है क्योंकि बेल एप्लीकेशन लगा दिया. बट अगर ग्रेव ऑफेंसेस हैं, मर्डर का चार्ज है, रेप का चार्ज है, देन द पुलिस में अरेस्ट. नॉर्मली ग्रेव ऑफेंसेस में एंटीसिपेटरी बेल देते नहीं है, मर्डर ऑफेंसेस में भी एंटीसिपेटरी बेल तभी देंगे देन इट वुड बी अपीयर्स प्रिमा फेसी दैट देयर इज फॉल्स केस अगेंस्ट द एक्यूज्ड, दे वुड एक्सपेक्ट दैट यू गेट अरेस्टेड और सरेंडर, देन यू वुड अप्लाई फॉर द रेगुलर बेल. एनीवेज लीव इट. मान लीजिए कि इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल अलाउ कर दी. नाउ अब ऑन द फिक्स्ड डेट हियरिंग होगी दोनों पार्टीज की. अब दोनों पार्टी की हियरिंग में कोर्ट
may take into consideration, court would take into consideration the following factors: the nature and gravity of the accusation. किस नेचर का जो वो केस बता रहा है कि किस नेचर का है, दैट इज ऑफ ग्रेव नेचर, और किस तरीके का ऑफेंस है जिसमें वो एंटिसिपेटरी बेल मांग रहा है. ओके, लाइक सेडेशन वगैरह या ऑल दीज थिंग्स, रेप केसेस, मर्डर केसेस, ऑल दीज थिंग टेकन इनटू कंसीडरेशन बाय द कोर्ट. द एंटीसिडेंट्स ऑफ द एप्लीकेंट इंक्लूडिंग द फैक्ट एज टू वेदर द हैज प्रीवियसली अंडरगोन इम्प्रिजनमेंट ऑन कन्विक्शन बाय अ कोर्ट इन रेस्पेक्ट ऑफ एनी कॉग्निजिबल ऑफेंस. पहले पूर्व जो एंसिडेंट्स हैं उसके एप्लीकेंट के, उनको देखेगा कोर्ट कि पहले ये किसी केस में सजा मिल चुकी है इसको, या फिर कोई केस चल रहा है इसके ऊपर है एनी कॉग्निजेबल ऑफेंस. द पॉसिबिलिटी ऑफ द एप्लीकेंट टू फ्ली फ्रॉम द जस्टिस, कहीं वो भाग तो नहीं जाएगा, ये सारी चीज कोर्ट देखेगा. वेयर द एक्यूजेशन हैज been made with the object of injuring or humiliating the applicant by having him so arrested. So, जो ये last वाला fourth point है, इस ground पर court anticipatory bail दे सकती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है उसके खिलाफ false case करने की साजिश है या फिर false FIR कर रखी है जिससे कि उसको परेशान किया जाए और injury की जाए उसको. On that ground, he may be granted anticipatory bail. But court could also reject the anticipatory bail on the above three grounds. Either reject the application forthwith or issue an interim order. The court वहाँ पे या तो तुरंत उसको application को reject भी कर सकती है, या फिर पहले दिन पर anticipatory bail तो नहीं मिलेगा क्योंकि दूसरी पार्टी को भी सुनने का मौका मिलना चाहिए, court उसको भी defense prepare करने का मौका मिलना चाहिए. But for that period of time may issue the interim order. For the anticipatory interim order of the anticipatory bail. Or third situation ye ho sakti hai, court may fix a date of hearing and not reject the application, not give the interim order, it only gives a date for the interim, fix the date for the hearing of the interim bail anticipatory bail application, provided that where the high court or as the case may be, the court of session has not passed any interim order under this subsection or has rejected the application for grant of anticipatory bail. Means interim order nahi pass kiya, koi date fix kar di dono ki hearing ke liye, ya fir reject kar di application. It shall be open dono cases mein, in dono cases mein it shall be open to an officer in charge of a police station to arrest without warrant the applicant on the basis of the accusation apprehended in such application. So, jo police officer hai in charge of the police station, it shall be open to an officer in charge of a police station to arrest without warrant. Jo officer in charge hai us police station ka, kis police station ka, jiska jurisdiction mein apprehension hai usko, ki wo police station wale usko arrest kar sakte hain. Without warrant, it is open to arrest the accused without warrant, the applicant on the basis of the accusation. Kis pe? Kis basis pe? Jo accusation, jo ground usne dikhaya anticipatory bail ke, accused ne apprehended in such application. Even though agar uske khilaf FIR nahi bhi hai aur police officer ko pata pad jata hai ki that the accused filed an anticipatory bail on such and such apprehension, और उसको पता पड़ जाता है there may be involvement of such so and so person in that offence, और FIR उसके खिलाफ नहीं है तो arrest कर सकती है, police arrest कर सकती है उस accused को. When या तो interim order नहीं pass हुआ या फिर reject हो जाती है anticipatory bail. So in such kind of situation जो accused रहता है वो छुप कर रहता है, कहीं पे भी ऐसी जगह रहेगा जब तक वो ऑर्डर नहीं आ जाता एंटीसिपेटरी बिल का, ऐसी जगह पर रहेगा जहां पर पुलिस ऑफिसर को पता ना हो. सो पुलिस ऑफिसर फर्दर एक्सप्लोर द एप्रीहेंशन, और उसको एक्सप्लोर करने के बाद मेक एन एफआईआर अगेंस्ट दैट एक्यूज्ड और अरेस्ट कर सकती है, बट इट कैन नॉट बी यूज्ड अगेंस्ट एज एन एविडेंस पीस ऑफ एविडेंस अगेंस्ट द एक्यूज्ड. व्हाई? बिकॉज
he is not making an admission. Where the court, grants an interim order under subsection 1, here interim order. Court grants an interim order under subsection 1 is shall forthwith cause a notice being not less than 7 days notice. Means aaj agar interim order pass kiya hai to uske aur beech mein jo hearing hai uske beech mein 7 din ka gap hona chahiye, usse kam nahi hona chahiye. Not less than 7 days notice together with a copy of such order to be served on public prosecutor. Aur wo us notice ke saath एक जो ऑर्डर गया इंटरिम ऑर्डर जो भी है वो सर्व होना चाहिए पब्लिक प्रोसिक्यूटर को एंड द सुप्रिटेंडेंट ऑफ प्लेस विद ए व्यू टू गेट पब्लिक प्रोसिक्यूटर ए रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड व्हेन द एप्लीकेशन शैल बी फाइनली हर्ड बाय द कोर्ट. तो हाई कोर्ट ने या कोर्ट ऑफ सेशन ने इंटरिम बेल एप्लीकेशन ऑर्डर कर दिया है या ऑर्डर नहीं भी किया है तब भी दे वुड सर्व ए नोटिस टू द पब्लिक प्रोसिक्यूटर एंड द सुप्रिटेंडेंट ऑफ प्लेस. सुप्रिटेंडेंट के थ्रू आईओ पे जाएगा एक्चुअली नोटिस एंड मिनिमम 7 डेज का टाइम दिया जाएगा एंड विद इन 7 डेज आपकी डायरी प्रिपेयर करो एंड सो वाई द एंटिसिपेटरी बिल्स शुड नॉट बी ग्रांटेड. सो द जो टाइम पीरियड होगा नॉट लेस देन 7 डेज नोटिस. जैसे आज ग्रांट हुई बिल उसके बाद 7 दिन के बाद सुनवाई होगी. तो इस डेट को ग्रांट हुई इसके बीच में 1 2 3 4 5 6 7 आफ्टर 7th डेट नेक्स्ट डे दैट हियरिंग वुड बी डन. नेक्स्ट वन द प्रेजेंस ऑफ एप्लीकेंट सीकिंग एंटिसिपेटरी बेल शैल बी ऑब्लिगेटरी एट द टाइम ऑफ फाइनल हियरिंग. मान लीजिए इंटरिम एंटिसिपेटरी बेल दे दी या फिर एप्लीकेशन प्रेजेंट हुई उसके बाद 7 डेज की हियरिंग दे दी व्हाटएवर द बट जब फाइनल हियरिंग हुई उस टाइम की बात कर रही है जब एप्लीकेशन प्रेजेंट हुई उस टाइम की नहीं फाइनल हियरिंग के टाइम की. तब प्रेजेंस ऑफ एप्लीकेंट सीकिंग एंटिसिपेटरी बेल शैल बी ऑब्लिगेटरी एट द टाइम ऑफ फाइनल हियरिंग ऑफ द एप्लीकेशन एंड पासिंग ऑफ फाइनल ऑर्डर बाय द कोर्ट बट दैट प्रेजेंट शुड बी इज नेसेसरी शुड बी नेसेसरी ओनली इफ ऑन एन एप्लीकेशन मेड बाय मेड टू इट बाय द पब्लिक प्रोसिक्यूटर. या तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने एप्लीकेशन लगाई है दैट एट द फाइलिंग final hearing stage on the final hearing it is necessary that the accused must be present because a public prosecutor wants some ask some questions from the accused or other circumstances. If an application made to it by the public prosecutor the court considers such presence necessary in the interest of justice and court considers that the presence of the accused is necessary in the interest of justice. So in that case agar application move karta hai public prosecutor aur court consider karti hai ki uski presence zaruri hai tab hi uski presence applicant ki final hearing pe honi chahiye. Otherwise it is not necessary in the anticipatory bail that the presence of accused would be there because court knows that agar एंटीसिपेटरी बेल ग्रांट नहीं हुई तो कोर्ट से निकलते ही अक्यूज को गिरफ्तार कर लेगी. प्लस व्हेन द हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन मेक्स इट डायरेक्शन अंडर सबसेक्शन 1 इट मे इंक्लूड सच कंडीशन. डायरेक्शन मतलब एंटीसिपेटरी बेल मिल गई. इट मे इंक्लूड सच कंडीशन इन सच डायरेक्शन इन द लाइट ऑफ द फैक्ट्स ऑफ द पर्टिकुलर केस एज इट मे थिंक्स फिट इंक्लूडिंग. So the court may put some conditions while giving the anticipatory bail, interim anticipatory bail, that he would not go outside the country or the city, outside the city, or give direction that you would be, you should cooperate in the investigation. Because bail milna to ek alag baat hai, but agar police officer poochtaach karna chahta hai, to matra is wajah se ki aapko anticipatory bail mil gayi hai, to usse police officer se mana nahi kar sakte poochtaach ke liye. The accused must cooperate in the investigation with the IO. Anticipatory bail ka matlab ye hai ki that the accused would not be in custody. But if the IO want to ask the accused some questions, then he must cooperate with him. For example, anticipatory mil gayi accused ko, but the police officer passed an order of section 160 to produce himself into the police station.
तो क्या क्यू रिफ्यूज टू डू सो? आंसर इज नो, बिकॉज द पावर्स ऑफ 160 एंड 161 इज नॉट गेट अफेक्टेड ड्यू टू द एंटिसिपेटरी बेल. एंटिसिपेटरी बेल का मतलब यह है कि अगर आपको एंटिसिपेटरी बेल मिल गया है तो आपको कस्टडी में नहीं रखा जाएगा, अगर गिरफ्तार कर भी लिया गया है तो बेल बॉन्ड फर्निश कराकर छोड़ दिया जाएगा. बट इट वुड नॉट अफेक्ट द अदर प्रोसेस ऑफ द इन्वेस्टिगेशन. इफ द पुलिस ऑफिसर वॉन्ट्स टू यू टू अपियर बिफोर द पुलिस स्टेशन बिफोर हिम देन ही कैन. सो देयर आर सेवरल बेल कंडीशन की थ्रेटन नहीं करेंगे, कंट्री छोड़ के नहीं जाएंगे, शहर छोड़ के नहीं जाएंगे, अदर थिंग्स जो विटनेसेस उनको थ्रेटन नहीं करेंगे. और जैसे ही जो कंडीशन लगाई है एंटिसिपेटरी बेल में उसको अगर कोई वायलेट करता है तब एंटिसिपेटरी बेल वुड बी कैंसल्ड. सो दोज कंडीशन दे आर राइटिंग हेयर इंक्लूडिंग. इंक्लूडिंग मीन्स वॉट? द लिस्ट इज नॉट एग्जॉस्टिव. लिस्ट तो काफ़ी लंबी है बट उस लिस्ट में ये चीज भी इंक्लूड होंगी. फर्स्ट ए कंडीशन दैट द पर्सन शैल मेक हिमसेल्फ अवेलेबल फॉर इंट्रोगेशन बाई पुलिस ऑफिसर एज एंड वेन रिक्वायर्ड. मीन्स 160 की जो कंडीशन है उसको वायलेट नहीं करेंगे. ए कंडीशन दैट द पर्सन शैल नॉट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेक एनी इंड्यूसमेंट थ्रेट और प्रोमिस टू मेक टू एनी पर्सन एक्वेंटेड विद द फैक्ट्स ऑफ द केस सो एज टू डिसवेड हिम फ्रॉम डिस्क्लोजिंग सच फैक्ट्स टू द कोर्ट और टू एनी पुलिस ऑफिसर. मीन्स जो विटनेसेज है उनको थ्रेटन नहीं करेंगे, इंड्यूस नहीं करेंगे, डिसवेड नहीं करेगा एक्यूज्ड. एक कंडीशन दैट द पर्सन शैल नॉट लीव इंडिया विदाउट द प्रीवियस परमिशन ऑफ द कोर्ट. सो दैट कंडीशन मे बी इम्पोज्ड. जरूरी नहीं इम्पोज करे कोर्ट बट इट मे बी इम्पोज. सच अदर कंडीशन एज मे बी इम्पोज्ड अंडर सबसेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 437 as if the bail were granted under that section. So we would talk about these conditions later on when we would study section 437. So wo condition bhi yahan par quote laga sakta hai. Now let's see clause 3. In clause 3 it is talking about the effect. Agar anticipatory bail allow ho gaya then what would be the effect? If such person is thereafter arrested without warrant by an officer in charge of a police station on such accusation and is prepared either at the time of arrest or any time while in the custody of such officer to give bail, he shall be released on bail. And if the magistrate taking cognizance of such offense decides that a warrant should be issued in the first instance against that person, he shall issue a bailable warrant in conformity with the direction of the court under subsection 1. So we have discussed it earlier also. Agar magistrate hamara case in cases mein agar us case mein anticipatory bail hai accused ke paas, to agar warrant issue karta hai to us case mein bailable warrant issue karega. Ya fir police officer arrest karta hai agar karna chahe to, arrest nahi karna chahe to na kare. To arrest karna chahe to kya karega? Either at the time of arrest or at any time in custody of such officer to give bail, he shall release bail. To jo bail bond hai wo dene ke baad, at the time of arrest agar wahan jahan arrest kiya wahan pe bail bond furnish kar deta hai to us time बेल दे देगा. और या फिर लेटर ऑन जब उसकी कस्टडी में वो है और बेल बॉन्ड फर्निश कर देता है क्योंकि वो उस टाइम नहीं कर पाया तो बाद में कर देता है तो उसको रिलीज कर देगा. अब बेल बॉन्ड में जो अमाउंट होगी वो एंटिसिपेटरी बेल में मेंशनड होगी. एंटिसिपेटरी बेल में मेंशनड होगी, अगर ऐसा नहीं है तो वो पुलिस ऑफिसर की मर्जी के हिसाब से एंटिसिपेटरी बेल में मेंशन कर देगा कि दिस अमाउंट शुड बी फिल्ड. और मजिस्ट्रेट जब वारंट इशू करेगा तो मजिस्ट्रेट अपने वारंट में मेंशन करेगा कि ऑन सच अमाउंट ही मस्ट बी रिलीज्ड ऑन बेल बेलेबल वारंट. तो वो अमाउंट मेंशन कर देगा और उस बेल अमाउंट को बेल बॉन्ड में उस अमाउंट को फर्निश करने के बाद वो बेल पर रिलीज कर दिया जाएगा एक्यूज्ड. नाउ ये कंडीशन तो हमने देख ली कि भाई अगर पुलिस ऑफिसर अरेस्ट करता है विदाउट वारंट या फिर वारंट इशू करता है मजिस्ट्रेट के पास, उसको पता है कि इस केस में एक्यूज्ड के पास एंटिसिपेटरी बेल है तो ही वुड इशू बेलेबल वारंट. बट एक कंडीशन ऐसी आ सकती है कि जिसमें मजिस्ट्रेट को ये नहीं पता
कि दैट द एक्यूज्ड इज हैविंग द एंटीसिपेटरी बेल। वैसे जनरली तो अब ऑनलाइन हो गया या फिर नहीं भी हो तो पुलिस स्टेशन में एक्यूज्ड इन्फॉर्म करता है कि दैट आई एम हैविंग इन पर्टिकुलर केस द एंटीसिपेटरी बेल, तो मजिस्ट्रेट को पता पड़ जाती है। बट अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है जिसमें मान लो किसी तरीके से नहीं पता पड़ी मजिस्ट्रेट को और मजिस्ट्रेट इशूड द नॉन बेलेबल वारंट इन दैट केस, सो मजिस्ट्रेट इशूड द नॉन बेलेबल वारंट, देन इन दैट केस द पुलिस ऑफिसर इफ द एक्यूज्ड शोज दैट ही इज हैविंग द एंटीसिपेटरी बेल, द पुलिस ऑफिसर वुड नॉट अरेस्ट हिम एंड टेक हिम टू द मजिस्ट्रेट। तो अरेस्ट करके मजिस्ट्रेट के पास नहीं ले जाएगा, रेदर ही अलाउ द एक्यूज टू टेंडर द बेल बॉन्ड्स एंड रिलीज हिम ऑन बेल एंड ही वुड मेंशन इन द बेल बॉन्ड, और बॉन्ड में वो लिख देगा दैट यू हैव टू अपीयर बिफोर द मजिस्ट्रेट ऑन सो एंड सो डेट। मीन्स द पुलिस ऑफिसर वुड नॉट अरेस्ट द पुलिस ऑफिसर कैन नॉट एग्जीक्यूट द नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इफ द एक्यूज्ड इज हैविंग द एंटीसिपेटरी बेल। सो अगर एक्यूज हमारा बेल बॉन्ड फर्निश करने के लिए तैयार है तो वो अरेस्ट नहीं करेगा, अगर फर्निश नहीं कर पाता है उस अक्षम में तब अरेस्ट कर सकता है। और अगर बेल बॉन्ड में मेंशन नहीं है, अमाउंट मेंशन नहीं है कि किस अमाउंट में बेल बॉन्ड अमाउंट मेंशन नहीं है तो अपनी डिस्क्रिप्शन से पुलिस ऑफिसर अमाउंट मेंशन कराएगा। नाउ रिमेंबर द केस इन मेडिकल नेग्लिजेंस ऑफ जैकब मैथ्यू, इन दैट द गाइडलाइंस वॉज गिवन इन द जैकब मैथ्यू की कमेटी बैठाई जाएगी, उसके बाद डिसाइड करा जाएगा वेदर देयर इज नेग्लिजेंस और नॉट, तब अरेस्ट किया जाएगा। बट इन दैट केस ऑल्सो द एंटीसिपेटरी बेल वुड बी गिवन। सो वी हैड सीन जैकब मैथ्यू का केस वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब, डायरेक्ट अरेस्ट नहीं होता वैसे मेडिकल नेग्लिजेंस केस में बिकॉज ये केस आ गया जिसमें गाइडलाइंस दे रखी है, प्रोविजन दे रखा है अदर नॉट पास्ट इन ट्रीटमेंट एंटीसिपेटरी बेल और हैव रिजेक्टेड द एप्लीकेशन द पुलिस ऑफिसर कैन अरेस्ट इवन इन एब्सेंस ऑफ FIR एंड अपॉन गेनिंग द नॉलेज प्रोवाइडेड बाई द एक्यूज्ड हिमसेल्फ, फर्दर एक्सप्लोर सच इंफॉर्मेशन अरेस्ट ऑन सच इंफॉर्मेशन। अगर उसको पता नहीं है पुलिस ऑफिसर को FIR लॉज करने के बाद, FIR लॉज करने अगर एब्सेंस ऑफ FIR है तो FIR लॉज करने के बाद अरेस्ट कर सकता है। सो वी हैड सीन ऑल दीज थिंग्स, देन वी हैड सीन 7 days टाइम शुड बी गिवन इज इन बेल एप्लीकेशन आई और ये हियरिंग का डेट है तो इसके बीच में 7 दिन का मिनिमम टाइम होना चाहिए, इसमें बीच में इंटरिम ऑर्डर भी दे सकती है नहीं भी दे, कोई जरूरी नहीं है इंटरिम ऑर्डर एंटीसिपेटरी बेल का मिले या ना मिले, 7 days टाइम मिनिमम होना चाहिए, पब्लिक प्रोसिक्यूटर 7 days नोटिस टू प्रिपेयर, और उसके बाद किसको जाएगा हमारा सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के थ्रू SHO को, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को फिर वो केस डायरी लेके आएगा और रीजन बताएगा व्हाई ही शुड नॉट बी गिवन द एंटीसिपेटरी बेल इन दैट पर्टिकुलर केस। लास्ट डे ऑफ हियरिंग एक्यूज नीड नॉट टू बी प्रेजेंट अनटिल अनलेस हिज पर्सनल प्रेजेंस इज रिक्वायर्ड, सो 438(1)(b) में देखा था हमने लास्ट हियरिंग में, अगर जब तक एप्लीकेशन नहीं लगेगी तो एक्यूज की प्रेजेंस हमारी जरूरी नहीं है, बट अगर एप्लीकेशन लगा दी जाती है और इन द इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक जस्टिस इन द इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस अगर कोर्ट रिक्वायर्स दैट द प्रेजेंस ऑफ एक्यूज इज नेसेसरी द कोर्ट कुड ऑर्डर, तब आना एक्यूज का जरूरी है, अदरवाइज एंटीसिपेटरी बेल में प्रेजेंट होना एक्यूज का इज नॉट नेसेसरी बिकॉज देयर इज ऑलवेज अप्रीहेंसिव एंड कोर्ट नोज दैट If the after the rejection of the anticipatory bail accused gone outside the court, the police would arrest the accused. फिर clause 3 में देखा हमने अगर police officer चाहे after anticipatory bail, if want अगर चाहे तो ही गिरफ्तार कर सकता है, ना चाहे तो ना गिरफ्तार करे, but जब गिरफ्तार करेगा released on the bail, कब जब वो bail bond furnish करा दे, या तो उसी time करा दे तो उसी time छोड़ देगा on at that place at the home of the accused or there, और अगर चाहे तो पुलिस स्टेशन उसको ले आए, अगर उस टाइम नहीं करा पाए तो
उसके बाद जैसे ही फर्निश कराता है तो उसको छोड़ देगा. वेयर द मजिस्ट्रेट नोज दैट देयर इज एंटिसिपेटरी बेल, इन दैट केस तब बेलेबल वारंट इशू करेगा. और जहाँ पे मजिस्ट्रेट को नहीं पता इशू नॉन बेलेबल वारंट, देन पुलिस ऑफिसर विल मेक हिम साइन द बॉन्ड एंड आस्क फॉर द अपीयरेंस बिफोर द मजिस्ट्रेट व्हेन नीडेड. और पुलिस ऑफिसर डिस्क्रिशन है, बेल बॉन्ड साइन उधर ही करा ले या फिर पुलिस स्टेशन में. अगर उधर नहीं वो नहीं दे पाता बेल बॉन्ड तो पुलिस स्टेशन में ले जाकर उस कस्टडी में करा ले. और अगर बेल बॉन्ड में मेंशन नहीं है कि कितनी अमाउंट डालनी है तो वो डिस्क्रिशन अपने हिसाब से पुलिस ऑफिसर अपनी डिस्क्रिशनरी पावर से वो अमाउंट फिलअप करा सकता है. लेट सी अगेन, मान लीजिए एक्यूज पे इधर एप्रीहेंशन हुआ एंड एक्यूज इज हैविंग ए टेंजिबल ग्राउंड ऑफ एप्रीहेंशन, देन कोर्ट द एक्यूज विल मूव एन एप्लीकेशन बिफोर द हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन. तो पहले तो कोर्ट ऑफ सेशन में जाएगा, देन द कोर्ट ऑफ सेशन एदर रिजेक्ट द एप्लीकेशन. अगर रिजेक्ट कर दिया बिल एप्लीकेशन को, देन द एंटायर स्टोरी वुड बी ओवर. और द सेकेंड सिचुएशन इज द कोर्ट मे गिव हिम द इंटरिम एंटिसिपेटरी बेल. और द थर्ड सिचुएशन इज कोर्ट नॉट गिव हिम द इंटरिम एंटिसिपेटरी बेल. सो इन दीज टू केसेज द कोर्ट विल फिक्स अ डेट ऑफ हियरिंग इन दीज टू केसेज. और उस डेट के बीच में जो उस दिन बेल एप्लीकेशन प्रेजेंट हुई है और जो डेट ऑफ हियरिंग है उस डेट के बीच में 7 दिन या 7 दिन से ज़्यादा डेट देगा, 7 दिन या 7 दिन से ज़्यादा की डेट देगा कोर्ट. और उस बीच में नोटिस जाएगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर को कि ऑन सच एंड सच डेट वॉज फिक्स्ड फॉर द एंटिसिपेटरी बेल इन सच केस फॉर दैट हियरिंग. और सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को भी जाएगा उस पर्टिकुलर केस के. दैट इज बेसिकली टू द SHO थ्रू SP. सो आफ्टर फिक्स्ड डेट, जरूरी नहीं उसी एक दिन में कोर्ट हियरिंग सुन लेगा और वो डिसाइड कर देगा एंटिसिपेटरी बेल पर. हो सकता है कि जो IU है वो और डेट मांगे कि मेरे को 10 दिन का और चाहिए केस डायरी प्रिपेयर करने के लिए, बट दैट वुड बी सो हार्श. सो कोर्ट कुड बी हार्श ऑल्सो विद द IU और कुड बी लीनियंट विद हिम, बट जनरली लीनियंट होती है और कोर्ट अगर IU मांगता है टाइम तो दे देती है. इन दैट वाई, क्योंकि पुलिस ऑफिसर जाता है फिर एक्यूज के पास बोलता है कि मेरे को केस डायरी प्रिपेयर करनी है, तो वो कुछ अदर बेनिफिट्स के लिए वो कर सकता है, तो इस वजह से टाइम वाइम मांगता है. सो जनरली कोर्ट लीनियंट होती है, बट कोर्ट मे बी हार्स विद द IU ऑल्सो विद द IU, और बोल सकती है कि वाई यू शुड नॉट हैव येट प्रिपेयर्ड द डेली डायरी और केस डायरी. सो आफ्टर फिक्स डेट पे अगर कोर्ट दे देती है टाइम तो आफ्टर 10 डेज के बाद वो दोबारा हियरिंग पे लगाया जाएगा केस, और ऑन दैट डेट जो IU मांगता है उस पर दोबारा कोर्ट सुनवाई करेगी. और ऑन दैट डेट फिक्स डेट द कोर्ट कुड डिसाइड दैट एप्लीकेशन. सो जनरली जो पुलिस ऑफिसर मांगते हैं टाइम मांगते हैं वो इस वजह से मांगते हैं डिले द प्रोसेस, जिससे एक्यूज बोले कि भाई जल्दी केस डायरी उसकी नेसेसिटी हो जाती है ना, जल्दी केस डायरी बना दो जिससे उसको बेल ग्रांट हो जाए और वो अरेस्ट ना हो पाए. तो उसके बेनिफिट के लिए वो कुछ ना कुछ अगर करता है फॉर दैट, क्योंकि पुलिस ऑफिसर डायरेक्टली तो कुछ ले नहीं सकता एंड दैट वुड बी सो डिफिकल्ट टू टेक डायरेक्टली, बट अगर डिले करता है वो उसमें देन द एक्यूज्ड हिमसेल्फ वुड ऑफर हिम टू प्रिपेयर द केस डायरी एनीवे. एंड लास्ट, अगर कोर्ट ने पाया, जब फाइनल हियरिंग में कोर्ट ने पाया कि अगर बेल का कंडीशन नहीं बनता है देन कोर्ट विल रिजेक्ट द एप्लीकेशन, एंड इफ कोर्ट फाइंड्स दैट द बेल मस्ट बी गिवन देन इट वुड प्रोवाइड द एंटिसिपेटरी बेल. एंड जब ग्रांट करेगी तो उसमें कोर्ट बेल ग्रांट करेगी तो कंडीशन में भी इम्पोज्ड. सो कंडीशन तो होगा ही कि भाई थ्रेटन नहीं करेगा, कंट्री छोड़ के नहीं जाएगा, सिटी छोड़ के नहीं जाएगा, वॉट एवर द कंडीशन में भी द बेल में ग्रांटेड कोऑपरेट करेगा इन्वेस्टिगेशन में, तो बेल वुड बी ग्रांटेड ऑन द कंडीशंस.
So in last, what would be the effect? K plus officer अगर एंटी स्पीड रिबेल है वुड नॉट अरेस्ट यू, और अरेस्ट करता है देन यू वुड लीव ऑन द फर्निशिंग द बेल बॉन्ड. और अगर जुडिशियल मजिस्ट्रेट अगर अरेस्ट वारंट इशू करता है दैट शुड बी बेलेबल अरेस्ट वारंट एंड ही शुड बी रिलीज्ड आफ्टर फर्निशिंग द बेल बॉन्ड. एंड इफ द मजिस्ट्रेट डज नॉट नो ही इशूज द नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट देन द पुलिस ऑफिसर लीव हिम. पुलिस ऑफिसर विल ग्रांट बेल टू द एक्यूज्ड अपॉन अरेस्ट. अब क्वेश्चन उठता है कि अरेस्ट कब माना जाएगा, क्या हथकड़ी डाल के और उसको पकड़ना, हाथ से पकड़ना, दैट वुड बी अरेस्ट. सो अरेस्ट के माना जाएगा अगर साथ में भी खड़ा हो जाए ना पुलिस ऑफिसर, देन कई बार होता है डीम्ड अरेस्ट. ओके, तो डीम्ड अरेस्ट भी अरेस्ट माना जाएगा और उस टाइम ही बेल बॉन्ड फर्निश करा जाए, करना चाहे अक्यूज क्योंकि एंटिसिपेटरी बेल पे, देन ही शुड बी रिलीज्ड ऑन बेल. तो जरूरी नहीं है उसको हथकड़ी बांध के ले जाए या साथ में बांध कर, ऑल दिस थिंग्स हैज टू बी डन देन ओनली ही इट वुड बी कंसीडर दैट द पर्सन इज अरेस्टेड. अगर साथ में खड़ा हो जाए देन ऑल्सो इट कुड बी कंसीडर्ड एज अरेस्ट. देयर इज ए लैंडमार्क जजमेंट ऑफ गुरु बख्श सिंह सी बी अवर एंड अदर्स वर्सेज स्टेट ऑफ पंजाब. सरबजीत सिंह एंड अनदर्स वर्सेज स्टेट ऑफ पंजाब, इन दोनों को क्लब करके फाइव जजेस बेंच ने एक जजमेंट दिया था दोनों को क्लब टुगेदर करके. दैट वुड बी पास्ड इन, दैट वाज पास्ड इन 1918 सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है और 1980 में ये पास हुआ था और डिलीवर हुआ था. द जजमेंट वाज डिलीवर्ड बाय वाई बी चंद्रचूड चीफ जस्टिस. सो इसमें कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, दैट इज लैंडमार्क जजमेंट एंड वी हैव ऑन एंटीसिपेटरी बेल वी हैव टू फॉलो दिस. वी विल कंटिन्यू दिस इन द नेक्स्ट लेक्चर. एंड वन मोर पॉइंट टू से दैट जो क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट आया है जो 2018 का, इसमें इट इज क्लियरली रिटन दैट इन सेक्शन 438 आफ्टर सबसेक्शन 3 सबसेक्शन 4 इज एडेड. And it is added that nothing in this section shall apply to any case involving the arrest of any person on accusation of having committed an offence under subsection 3 of section 376 or 376 AB or section 376 DA and section 376 DB of IPC. So, rape or gang rape ke case mein jo minor girls hain to unke cases mein ye anticipatory bail nahi apply hogi. सो ये क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट 2018 भी आप देख लेना. ओके, दैट इज नॉट मच फॉर मी टू एक्सप्लेन ऑन दैट, बट इट इज नेसेसरी टू मेंशन इन द आंसर, इन द आंसर राइटिंग इन द मेंस. ओके, सो डोंट लीव एज इट, प्लीज नोट डाउन समवेयर एंड ऐड दिस अमेंडमेंट ऑफ 2018 इन योर पॉइंट्स इन द main sensor writing. So thank you guys, thank you for watching this lecture. We would continue anticipatory bail with this case law in the next lecture.